मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। वो अलग बात है मुझे पेट भरने के लिए और ग़िज़ा की ज़रूरत भी होती है। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि सुर कैसे लगाते हैं। सारे सारे गा सारे गा मा। अगर लंबा राग लगाना हो तो गले में अल्ताफ भाई जैसी शक्ति होना चाहिए। ये लें। सारे गा मा पा धा नी सा। लगता है इन्होंने टैबलेट को सियाको सबाक के साथ नहीं लिया। भाई कफ टैबलेट दे आपकी आवाज को भाई की आवाज जैसी शक्ति। हम सब उम्मीद से है